दोस्तों, हम हाउसवाइफ को एक ही रहता है, अगर तबीयत भी नहीं अच्छा लगता है तो भी काम पर करना ही पड़ता है। और अक्सर जो हमारी बहनें अकेले ही घर पर भी रहती है और वाइफ बनकर रहती है और सिलाई भी करती और घर का काम भी करती है। अगर 3-4 काम उसके अकेले ही पड़ जाए तो वो ही थकेगी। तो देखिए, हमें काम की वजह से ही हमारा तबीयत खराब हुआ है। और वैसे तो कुछ नहीं, थोड़ा बुखार ही चढ़ गया, अच्छा नहीं लग रहा है हमें। और सर भी हमारा दुख रहा है, क्योंकि हम लड़की हैं, हम लड़कियों का दुख तो कोई ही नहीं समझ सकता। अभी देखिए, एक बहन लेकर आई, बोल रही आज इस सीजन का सोई तो नहीं हो। तो हम बोले सोई नहीं हूँ, पर हम आज नहीं सी पाएंगे, कल परसों में सी कर दे दूँ।